गाइस आर्यन भाई देखो क्या बेच रहा है ये। ऐट ओ लस्से कोल्ड ड्रिंक लेके आ गया। धनबाद बोकारो। ऐट लस्से फ्रोडे ऐट ओ। लस्से फ्रोडे नहीं ऐट वैसे सही है, कोई लस्से भी काम करो भाई। आगे बढ़िए। ऐट लस्से फ्रोडे ऐट चाय गरम ऐट चाय गरम अरे नहीं ये चाहिए भाई, दूसरा कुछ जाना लेके आगे आ बढ़। गया। चाय गरम ऐट चाय गरम ऐट कुरकुरे ऐट कुरकुरे कुरकुरे? अरे तेरी माँ का बोल के लिए ऐट कुरकुरे ऐट जलमुड़े ऐट मुड़े जाल अब ये ऐट देखो जलमुड़े तेरी माँ का कुछ बोले कि नहीं लेके आ चाहिए? गया, मुड़े झाल मुड़ी। जाल गाइस वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को फॉलो कर लेना। ऐट नारियल ये है कहाँ से गेट से भाई, ये खिड़की से आया।